तो इस वक्त ना सुबह के 9 बज रहे हैं और मुझे ना सुबह सुबह उठाया और मुझे कहा कि एक काम है, जाके वो काम पूरा कर गया। तो मैंने सोचा कि क्यों ना तुम लोगों को मैं साथ लेके चलूँ, और क्योंकि वो काम मतलब लिबर्टी साइड पे है ना, तो वहाँ के थोड़े ना वीडियो मज़े की बनती है। तो मैंने कहा चलो तुम्हें साथ लेके चलते हैं और तुम्हें दिखाते हैं कि किस तरह भाई गाड़ी ड्राइव करते हैं, कट्टे छट्टे फुल टाइम सीन ऑन। तो आ जाओ मेरे साथ चलो। अनजानों में दब जाती मेरी आवाज़, कंधों पे लिए मैं सारे ये एहसास, तेरी सोबत में भी मैं ना तेरे पास। क्यों जाना क्यों जाना क्यों। मतलबी है मेरी जिंदगी, तेरी कुर्बत की मुसलसल कमी, बेबस में तेरे उसूलों में, मेरे आशिना क्यों भूलूं मैं, जो कुछ भी सिर पे सवार है, सहारा मेरा तेरा प्यार है, जो कुछ भी सिर पे सवार है, सहारा मेरा तेरा प्यार है। दिल फेंक के भी मैं ना आऊं पास, करना चाहता मैं बस इज़हारे इख़लास, try my best to keep you happy with these scars, feels like a one-way trip जिसमें तू मेरी आरज़ू, मेरी आरज़ू, तू मेरी आरज़ू, तू मेरी आरज़ू। A few moments later. तो अभी 6 बज गए हैं और क्या नाम है, मैं और मेरा भाई हम जा रहे हैं फ़ुटबॉल खेलने। तो मेरे दोस्त का भी फ़ोन आया था, वो कह रहा था कि आप जगह पे आ जाओ। तो प्रॉपर जगह जो होती है ना, फुटसॉल नहीं होती उस तरह की, तो मैं भी वहाँ जाऊँगा और वहाँ जाके मैं थोड़ी सी वीडियो बनाते हैं थोड़ा सा, अगर तो मुझे मैं कंफर्टेबल फील किया तो वहाँ भी वीडियो बनाएंगे और वहाँ जाके मिलते हैं। मेरे ख्याल से यही है। हाँ वही ना, अब्दुल्ला भी आया है। जगह बुरी तो नहीं है, ठीक है क्या? बड़े मेरे पाँव में ऐसे बढ़ता है, मैं समझी वैसे ये हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम। वो बाकी सब कहाँ पे हैं? फरहान कहाँ पर है? अफाक किधर है? अफाक नहीं, बहुत क्या हुआ है? ओए होए, फुटबॉल हो गई, फुटबॉल। क्या कर रहे हैं? हुसैन के गोल मारना यार, क्या कर रहा है? मैं तुम्हें मैं फेमस बना रहा हूँ। क्रॉस बार नहीं मार, एक ले, एक क्रॉस बार ले। पता नहीं घंटे का या आधे घंटे का, मतलब घंटे का ही है शायद। अभी 7 बजे से 8 बजे तक होगा, तो भी फोन देख के अभी जमात साहब ने वीडियो बनाने के लिए बिठा दिया। It was at this moment that he knew he fucked up. कैसे गिरा? Oh my जमाल बेबी।
गिरा कैसे हुआ ऐसे तो बंदा आगे लग गया अंदर दिमाग खुद गिरा जमाल की बनियान जमाल साहब की बनियान निकले वजी बीसी भाग बहुत रहा है अच्छा वो ना दिमाग से कुछ ना ये रहिए कदम हैं सारे आउट रहती है जब और जमाल साहब आ रहे हैं तेरा पाँव ऐसे हो गया था तू भाग रहा passing करते these are drills that needed to happen कभी लेट आते हैं एकदम तुम्हारे को भाग रहा कुछ भी नहीं होता है आपको कॉमन प्रोफेशनल प्लेयर्स पहले मैच से पहले बाहर आते हैं अपना 15-20 मिनट फुल टच लेते हैं भागते हैं बॉल लेते हैं अपनी सराउंडिंग्स को फील कराते हैं फिर खेलते हैं डीडी पे जूम मारना डीडी शेक देम जग्स टाइम कितना रह गया कुछ पता है ये वो बंदे बहुत ज़्यादा हैं यार पता नहीं बड़े बड़े क्यों लगते हैं उतने उनका अटैक बहुत हैवी है हम खैर से यहाँ पे कल के बच्चे ये हमारा अटैकर ये देख पेटसन का अटैक है नहीं मतलब ऐसे दानियाल भाई यू नो बेन एफ्लेक की मूवी मारते नहीं है बड़ा अच्छा खेलता बेन एफ्लेक की मूवी थी ना दी अकाउंटेंट दानियाल भाई वो वाला अकाउंटेंट है पहला स्नाइपर मारता है दानियाल भाई जाओ ऊपर जाओ ऊपर जाए मैग्नम मैग्नम सेल्फी करना है और गाइस हम लोग हार रहे हैं नहीं क्या स्कोर क्या 3-3 4-2 पागल 4-2 है हम हार रहे हैं मैं अपनी टीम को बचा रहा हूँ मतलब ये क्या गोल हुआ है 12 के 30 क्या दिया भाई बंदा बीच में आ गया था वो फजूल बात है ना करो सही है ना अभी वहीं खड़ा हो गया कौन भाई रोक शकील आपने किसी जाने हो गया यार पिक्चर अलग से पहले वाले हम चला टीम आ जाएगी जल्दी जल्दी बैठे हुए हैं सब सारे बीच में आ गए। यार नहीं टीम पिक्चर ले ली